वायरिंग डायग्राम है एकदम सिंपल रहता है हमेशा, वो जरा याद रखिए। इन्वर्टर एयर कंडीशनर में जो वायरिंग डायग्राम है दैट विल बी लुक्स लाइक ए बिट कॉम्प्लेक्स, थोड़ा सा वो दिखने में ज़्यादा कॉम्प्लेक्स लगता है। Now, okay, at this point I just want to tell you these things कि जब वायरिंग डायग्राम आप देखते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल कोशिश कीजिए कि बिजली कहाँ से उसका इन हो रहा है, ओके, पावर सप्लाई इन एंड कम्युनिकेशन सेक्शन इन, यानी कि जहाँ पर आप कम्युनिकेशन वायरिंग लगा रहे हैं वो वाला, क्या वो प्रॉपर कलर कोडिंग के साथ लगा हुआ है जो दिया है। इफ़ यू फील एनी डाउट, आपको अगर लगता है कि डाउट है तो वायरिंग डायग्राम रेफर कीजिए। वायरिंग डायग्राम हर मशीन को पैनल के पीछे ही दिया हुआ है, सो यू कैन जस्ट चेक दैट वायरिंग डायग्राम एंड देन क्रॉस चेक द कलर कोडिंग ऑफ योर वायरिंग। सो फॉर एग्जांपल यहाँ पर हमारा पावर सप्लाई 220 वोल्ट्स और हमारा कम्युनिकेशन सेक्शन का इन हो रहा है। उसके बाद पीसीबी में दो सेक्शंस रहेगा, एक पावर सेक्शन, दूसरा है कम्युनिकेशन सेक्शन। जनरली आपका इनकमिंग सप्लाई वोल्टेज में कोई उतार चढ़ाव रहेगा या मेजर सर्ज हो जाएगा, इम्बैलेंस जो बोलते हैं ना, इम्बैलेंस अगर होता है तो उसमें पावर सेक्शन के कंपोनेंट्स बिगड़ सकता है, ओके। एंड जब भी पावर सेक्शन के कंपोनेंट्स बिगड़ता है यानी बर्नआउट होता है, यू कैन सी फ्यूज उड़ा हुआ है या उसका एमओवी उड़ा हुआ है या जो छोटा मैग्नेटिक टाइप की कॉइल रिले है वो बर्नआउट हो चुका है। इस तरह का जो है बर्नआउट पार्ट्स आर इजी टू आइडेंटिफाई। लेकिन जब कम्युनिकेशन सेक्शन में कोई कंपोनेंट अगर फेलियर होता है वो आपको वैसा नहीं दिखेगा। सो कम्युनिकेशन सेक्शन के आउटपुट अगर प्रॉपर नहीं आ रहा है, इन दैट केस देन यू नीड टू रिप्लेस द पीसीबी एंटायरली। पावर सेक्शन में कंपोनेंट अगर बिगड़ता है तो आप रिपेयर करके वही पीसीबी को दोबारा आप चला सकते हैं, बट कम्युनिकेशन सेक्शन में अगर फेलियर होता है यू कैन नॉट यूज द सेम पीसीबी, बिकॉज उस तरह का जो छोटे छोटे आईसीज वगैरह या जो लॉजिक भरा हुआ कंपोनेंट हमें यहाँ पर इंडिया में नहीं मिलेगा, बिकॉज दोज आर मित्सुबिशी एक्सक्लूसिव। दैट्स व्हाई यू नीड टू रिप्लेस द पीसीबी। एंड वायरिंग डायग्राम में जो पार्ट्स हैं, हर एक पार्ट का एक एब्रिविएशन में लिखा हुआ रहता है। यू कैन सी दैट F11 एंड इफ यू सी इट इन द लेजेंड, इसको बोलते हैं टेबल, जनरली हम टेबल बोलते हैं ना, लेकिन इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक वायरिंग डायग्राम्स में वो टेबल को लेजेंड बोलते हैं। तो लेजेंड में क्या लिखा हुआ है, F11, यहाँ पर फ्यूज दिया है और उसकी जो रेटिंग भी दिया हुआ है। सो F11 हो गया। सेकेंड MF लिखा हुआ है। MF कहां पर है, MF में इज नथिंग बट योर फैन मोटर, राइट साइड में। तो ये तो MS हो गया, MF ओके। सो फैन मोटर हो गया। एंड MV वेन मोटर। वेन मोटर मतलब लोअर पट्टी को घुमाने वाली मोटर, छोटा मोटर हो गया। और उसमें भी लिखा है कि हॉरिजॉन्टल लिखा है, दो रहेगा, यानी हॉरिजॉन्टल रहेगा, वर्टिकल रहेगा, दो टाइप के लोअर। नेक्स्ट NR11 वैरिस्टर। इस तरह से आपको वायरिंग डायग्राम में जो एब्रिविएशन लिखा हुआ है वो एब्रिविएशन समझना है। अगर समझ में नहीं आता है तो टेबल रेफर करना है एंड देन यू विल गेट एन आइडिया कि ये जो मशीन के अंदर क्या क्या पार्ट्स हैं। विदाउट ओपनिंग इट, आप सिर्फ वायरिंग डायग्राम देखने से, प्रॉपरली ऑब्जर्व करने से उसमें क्या क्या पार्ट है आपको समझ में आ जाएगा। Knowledge of the wiring diagram and electrical parts and electronic parts are important for troubleshooting. हमारा एयर कंडीशनर जो है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मैकेनिकल, ये तीनों चीज़ें के साथ जुड़ा हुआ है। सो इसलिए ट्रबल शूट करने से पहले हमें वायरिंग डायग्राम पढ़ना आना चाहिए, उसकी सिंबल्स पहचानना, उसमें जो कंपोनेंट्स है उसकी फंक्शन समझना, ये बहुत ज़रूरी है।
सो ट्राई टू गेट दैट नॉलेज एज क्विकली एज पॉसिबल। एक अच्छा टेक्नीशियन बनने के लिए आपको ये जो है ना इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक नॉलेज होना जरूरी है। इफ यू वांट यू कैन गेट इनटू ए बेसिक सर्टिफिकेशन कोर्स। ओके, वोकेशनल कोर्स में थोड़ा सा 3 महीने या 6 महीने का रहेगा, उसमें पूरा का पूरा आपको ज्ञान मिल जाएगा क्या क्या इलेक्ट्रॉनिक्स है, बेसिक्स फंडामेंटल इलेक्ट्रॉनिक पार्ट्स, रेजिस्टर, कैपेसिटर, जो सेरामिक कैपेसिटर बोलते हैं, और एमओवी, वेरिस्टर, ऑल दीज थिंग्स, और उसकी फंक्शंस क्या है। फिर उसके बाद थर्मिस्टर, इस तरह का सब कुछ दिया हुआ है। नेक्स्ट, सिमिलरली आउटडोर यूनिट की जो है अभी यहाँ पर दिया है इन्वर्टर पीसी बोर्ड। इन्वर्टर पीसी बोर्ड में जो पावर सप्लाई इन हो रहा है, यहाँ से पावर सप्लाई इन हो रहा है, ये आपका पावर सेक्शन की टेबल ब्लॉक हो गया, ये वाला सॉरी NL जो लिखा हुआ है, और ये जो है कम्युनिकेशन सेक्शन S1 S2 S3। सो जो पावर इन हुआ है वो पावर AC वोल्टेज 230 वोल्ट्स इन हुआ है, और वो DC में कन्वर्ट होगा। कन्वर्शन कहाँ पर होगा? जहाँ पर ब्रिज रेक्टिफायर सर्किट है वहाँ पर कन्वर्शन होगा। उसके बाद वो सिग्नल इन्वर्शन होगा। सिग्नल इन्वर्शन होने के बाद वो जो कमांड है वो 2 पार्ट्स को चले जाता है, एक कंप्रेसर, दूसरा आउटडोर फैन मोटर। क्योंकि जब भी कंप्रेसर चलता है तभी आपका आउटडोर फैन मोटर चलना चाहिए टू कूल द कंडेंसर। ठीक है, तो इसके लिए ये प्रिंसिपल इंपॉर्टेंट है, ये जरा याद रखना है कि इन्वर्टर एयर कंडीशनर में जो AC वोल्टेज हम इनपुट कर रहे हैं वो DC में कन्वर्ट होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल DC, सपोज यहाँ पर हमारा 230 AC है, तो वहाँ DC जो है 350 या 375 VDC होगा। 350 to 375 VDC होगा स्प्लिट एयर कंडीशनर्स में। अगर वही जो है VRF में लेते हैं, इट कैन गो अप टू 500 VDC। ओके, सो यहाँ पर DC में कन्वर्शन होगा, उसके बाद इन्वर्शन होगा। सिग्नल को दोबारा हम क्यों इन्वर्शन कर रहे हैं? सिग्नल को इन्वर्शन करते हैं तो उसके अंदर जो फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट है उसके ऊपर हम मॉड्यूलेशन या उसके ऊपर कंट्रोल ज़्यादा हम गेन कर सकते हैं। क्योंकि फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे तो कंप्रेसर की आरपीएम बढ़ेगा, फ्रीक्वेंसी को घटाएंगे तो फ्रीक्वेंसी का कंप्रेसर का आरपीएम घटेगा। ये है उसका फॉर्मूला है। VDC इज नथिंग बट DC वोल्टेज, V वोल्टेज, DC वोल्टेज। सो दिस इज ए इम्पोर्टेंट फैक्टर कि आपका इन्वर्टर एयर कंडीशनर में आप क्या कर रहे हैं कि फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल कर रहे हैं। फ्रीक्वेंसी कंट्रोल करने के लिए आपको पहले जो AC वोल्टेज है उसको DC में कन्वर्ट करना होता है, और DC में एक बार कन्वर्ट हो गया फिर से उसको दोबारा इन्वर्शन करना पड़ता है, जो है जिसको बोलते हैं सूडो AC वेव फॉर्म। फिर वो जो आउटपुट है उसको हम दे रहे हैं कंप्रेसर और आउटडोर फैन मोटर को। ओके, नाउ अपार्ट फ्रॉम दैट, उसके अलावा जितने भी थर्मिस्टर्स हैं, आउटडोर के थर्मिस्टर हैं, जिसको हम सेंसर, आम भाषा में सेंसर बोलते हैं, तो सेंसर की जो फीडबैक है वो भी यहाँ पर छोड़ता है। और आउटडोर के अंदर जो एक्सपेंशन वाल्व है उसको भी ये कंट्रोल करता है। इस तरह का लीनियर एक्सपेंशन वाल्व जो यहाँ पर शब्द यूज किया गया है। सो वायरिंग डायग्राम में आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारा वोल्टेज AC से DC कन्वर्ट हो गया, AC 230 को DC 350 टू 375 वोल्टेज में कन्वर्ट कर दिया। उसके बाद हमने इन्वर्ट किया। इन्वर्ट करने के बाद हम कंप्रेसर मोटर को दे रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं UVW में ये बाइफर्केट हुआ, यानी डिवाइड हुआ। सो जब एरर कोड की लिस्ट आप पढ़ते हैं उसमें लिखा रहेगा बसबार वोल्टेज इज abnormal या फेज इज मिसिंग, ओके, या PAM या PWM वेव फॉर्म डिस्टॉर्टेड, इस तरह का आप पढ़ेंगे। तो कोई कंफ्यूजन नहीं, उसमें आपको कोई कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं है। वो सिर्फ सिंपल ये बता रहा है कि इन्वर्टर पीसीबी को चेक करो बस।
ओके, उस तरह की जब भी आपको एरर आता है, ओके, तो इन्वर्टर पीसीबी को ही चेक करना है, क्योंकि आप जो दे रहे हैं इनकमिंग सप्लाई, वो सिंगल फेज पावर सप्लाई दे रहे हैं। जब एरर कोड पढ़ेंगे तब वहां पर वो लिखेगा कि एक फेज मिसिंग है। एक फेज मिसिंग है मतलब यहाँ पर 3 फेज में डिवाइड हुआ, यू वी डब्ल्यू में। तो कोई भी एक फेज मिसिंग है मीन्स वहां पर जो है यू या नहीं तो वी या नहीं तो डब्ल्यू मिसिंग हुआ है। आपको कैसे पता चलेगा? जब इन्वर्टर चक्कर को लगा के आप चेक करते हैं तो उसमें 6 बत्ती रहता है, जो इन्वर्टर चक्कर की, उसमें से कोई भी बत्ती बंद हो जाता है या ब्लिंकिंग होने लगता है, तब हमें कंफर्म कर सकते हैं कि अच्छा सम आउटपुट इज मिसिंग, दैट मीन्स इन्वर्टर पीसीबी को बदलना पड़ेगा। ओके, सो ये जरा याद रखिए, बस बार वोल्टेज एबनॉर्मल या हाई करंट एंटर्ड इन सर्क्यूट या पल्स एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन एबनॉर्मल, पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन एबनॉर्मल, ये सारा जितने भी इस तरह का पढ़ेंगे उसमें आपको इन्वर्टर पीसीबी को ही चेक करना है। अच्छा, पल्स मतलब एक हमारा जो है ना कर्व जो होता है, पल्स इस तरह का होता है जो ग्राफिकली इस तरह का दिखाते हैं। तो ये जो पल्स, एक पल्स हो गया, तो जो बॉटम में उसको बोलते हैं विड्थ, और जो हाइट है उसको बोलते हैं एम्पलीट्यूड। अगर विड्थ में खराबी हुआ यानी विड्थ जरूरत से ज्यादा बढ़ गया या जरूरत से ज्यादा छोटा हो गया, तो दैट मीन्स विड्थ खराब हो गया, यानी पल्स की विड्थ खराब हो गया, पल्स विड्थ मॉड्यूलेशन खराब हो गया, दैट मीन्स इन्वर्टर पीसीबी खराब हुआ। सिमिलरली पल्स की हाइट जो है वो खराब हो गया, एबनॉर्मल होते गया, कभी ज्यादा हाइट हो गया कभी छोटा हाइट हो गया, तो वहां पर भी आपको इन्वर्टर पीसीबी को चेक करना पड़ेगा। सेकेंड, जो भी कंप्रेसर से रिलेटेड कहीं पर भी आपको एरर कोड पढ़ते हैं तो वहां पर कंप्रेसर की शब्द यूज किया गया, तो कंप्रेसर की हर एक एरर में आपको पहले इन्वर्टर पीसीबी का आउटपुट चेक करना होगा। ये आंख बंद करके आप इसको थंब रूल, ऐसे थंब रूल आप जरा याद रखिए कि हर एक कंप्रेसर की एरर जो है उसमें पहले सबसे पहले इन्वर्टर पीसीबी की हेल्थ चेक करना पड़ेगा, क्योंकि आपका इन्वर्टर पीसीबी अगर खराब है तो कंप्रेसर की इनपुट जो है वो भी खराब हो जाएगा, बिकॉज इन्वर्टर पीसीबी आउटपुट के ऊपर ही कंप्रेसर की फंक्शनिंग डायरेक्टली डिपेंडेंट है। तो ये अगर इनपुट खराब हो गया तो हमें इसको चेक करना पड़ेगा, इन्वर्टर पीसीबी को ही चेक करना पड़ेगा, डायरेक्टली कंप्रेसर में मत जाइए। ओके, ट्रबल शूटिंग फ्लो चार्ट। ट्रबल शूटिंग फ्लो चार्ट का ऑब्जेक्टिव क्या है, ये इसका लक्ष्य क्या है कि आपको एक दिशा देने के लिए, यानी कस्टमर के घर पे गए और तुरंत उसको स्टार्ट कर दिया, हम चेक करने जा रहे हैं, इंडोर यूनिट देख लिया, आउटडोर यूनिट देख लिया, यू नो इस तरह का जो जल्दबाजी में कुछ डिसीजंस लेना नहीं चाहिए, यू नो विद टाइम लिमिटेशन। उसके लिए सारा फैक्टर हमें देखना पड़ेगा।